उसी नाम पर और देख दो और ले आओ ना। बिठाओ ना इसको बाहर निकाल यार, इसको बाहर निकाल यार। वो अंकल बैठो ना नाल यार, एक बंदा कर दो मतलब भाई सीधा करना। आगे बैठो हां हॉस्पिटल आ जाओ छोड़ कर अपनी सीरियस वीडियो नहीं देखा और कुछ नहीं है। 100 रुपए लेते हैं वो तो पहले बनता नहीं है जो आपने पर्ची लगवाई। जब से हमारा जन्म हुआ है आज फर्स्ट टाइम जो हम देख रहे हैं वहाँ पे गवर्नमेंट लैंड है, गवर्नमेंट की कोई पार्किंग है, वो रोड में क्यों लेते हैं पर्ची? पार्किंग गलती नहीं है तो है लोग है ना सभी करते हैं लोग। ये आप ही जितने लोग कैजुअलिटी है इसका रीजन क्योंकि वहाँ के चेयरमैन आपकी रिस्पांसिबिलिटी बनती थी लोगों को, आपकी रिस्पांसिबिलिटी बनती थी आपने लोगों को मरवाया, यहाँ पे लोगों को आपने मरवाया। गुंडा कर दिया आपने लोगों को वहाँ पर दिया, आपकी रिस्पांसिबिलिटी थी और हर फैसिलिटीज आपकी रियासत में जीरो करके रखी है। आपको नहीं पता कोई भी गाड़ी नहीं पता सेफ्टी क्या उनकी हॉस्पिटल की 2 गाड़ी ये जो भैया चोरों ने हमने 50 डॉक्टर के लिए बोला, 50 बार कि डॉक्टर नहीं है हॉस्पिटल में। हम चोर है, कुत्ते हैं, हम लोग कुत्ते की मौत मरेंगे हम, आप लोग मारोगे हमको। जितने भी लोग हैं देखो किसी ने रेता भी साफ नहीं किया उनका। चोर है सारी ब्यूरोक्रेसी, चोर है। किसी ने रेता आप लोगों की वजह से ही लोग मरे आज। किसी ने साफ नहीं किया है। खाली सियाड़ बाबा में इनको टूरिज्म चाहिए आपको। खाली टूरिज्म चाहिए आपको। एक गाड़ी आई थी डीसी साहब ने वो 1 बार 2 बार फोन किया, आपकी गाड़ियां नहीं आई उधर से। एक के बाद एम्बुलेंस आई है साइड भाई प्लीज यार सेंट्रल होने में फुटे पे जाना सारी में ये हादसा जो आज सियाड़ बाबा में एक बहुत ही बड़ी पहाड़ी ऊपर से चल पड़ी, जिसके करीब कम से कम 70-80 लोग जो कि हम यहाँ पे लेके आए हैं। रियासी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, मेरे से बात की नहीं जा रही है क्योंकि यहाँ पे एक ही डॉक्टर है ना, वो किस किस को अटेंड करेगा। बड़े अफसोस की बात है कि इतनी बड़ी बिल्डिंग है, इतना बड़ा सब कुछ होने के कारण आज लोग हम वहाँ से ले आए हैं मगर लोग यहाँ पे आके मर रहे हैं। बड़े अफसोस की बात है कि अभी तक कितना लगता है कितने लोगों की जो है वो मृत्यु हो चुकी है? कम से कम 3-4 तो ऐसा लग रहा है कि जो कि हम लेके यहाँ पे आए, यहाँ पे नई ट्रीटमेंट मिलने के कारण उनकी डेथ हो गई है। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल यहाँ अभी सियाड़ बाबा में इतना बड़ा फ्लड मतलब पहाड़ गिरा
यहाँ पे कोई भी डॉक्टर नहीं है, एक रैना डॉक्टर जी है। और कितने मरीजों को देखे, कम से कम 100 बंदे कैजुअल हैं, इनको लगी हुई है, सीरियस है, कई बंदे तो डेड हो चुके हैं। हमारे सामने कुछ भी वो नहीं है, 2-4 डॉक्टर हैं यहाँ पे, वो भी ऐसे ही टेम्परेरी कर रहे हैं, यहाँ पे कोई सुविधा नहीं है। इतने मरीज इतने बंदों को लगी है, यहाँ पे कोई अच्छी फैसिलिटी होनी चाहिए। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल एम्बुलेंस तक वहाँ नहीं पहुंची, हम लोगों ने अपनी गाड़ियों में बंदे उठा के लाए और अभी तक देखो ये हालत है। रोड ऐसे पड़े हुए हैं, फुटपाथ पे पड़े हुए हैं जैसे वो इंसान नहीं, वो कोई जानवर है।